सड़क के किनारे एक भूखा कुत्ता बैठा था। लोग आते रहे, जाते रहे, लेकिन कोई उसकी भूख नहीं समझा। तभी एक मासूम बच्चा आया। उसने अपने टिफिन से एक रोटी निकाली और धीरे से कुत्ते को दी। कुत्ते की आंखों में पहली बार उम्मीद की झलक आई। धीरे धीरे वह बच्चा और कुत्ता दोस्त बन गए। कुछ दिन बाद वही बच्चा मुश्किल में पड़ा, लेकिन अब वह अकेला नहीं था। कुत्ता उसके सामने खड़ा हो गया, भौंकते हुए, और लड़कों को डराकर भगा दिया। उस दिन से बच्चा समझ गया, सच्ची दोस्ती